फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, फेसबुक स्टोरी से आवाज़ नहीं आ रहा है। क्या दोस्तों आपके भी फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर यही सेम प्रॉब्लम आ रहा है? जब भी आप अपना स्टोरी देख रहे हैं या फिर किसी और का स्टोरी आप देख रहे हैं, उसमें सॉन्ग भी लगा हुआ है, बट यहाँ पे जब भी आप स्टोरी को प्ले कर रहे हैं तो उससे आपको कोई भी साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। तो आप इसे कैसे सही कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो आइए चलिए बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप फेसबुक के इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं ताकि आपके भी फेसबुक स्टोरी से आवाज़ आने लगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम को फिक्स करने का यहाँ पे मैं आपको 2 तरीका बताऊंगा जिसके थ्रू आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी आसानी से फिक्स कर सकते हैं। जैसे ही आप ये दोनों तरीका ट्राई करेंगे आपके फेसबुक स्टोरी से आवाज़ आने लगेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सा वो सेटिंग करना है। तो इसके लिए दोस्तों सिंपल आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको फेसबुक एप्लीकेशन से बाहर आना है। फेसबुक एप्लीकेशन से बाहर आने के बाद अब आपको अपने फ़ोन के अंदर जो फ़ोन का सेटिंग्स होता है उसको आपको ओपन कर लेना है। ओके, सो यहाँ पे हम अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। इस तरीके से अपने फ़ोन में आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये ऐप्स का, आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप मैनेजमेंट का। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखा होगा आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के अंदर जितने भी एप्लीकेशंस होंगे सारा का सारा एप्लीकेशंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो ऊपर के साइड में ये सर्च बार का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको फेसबुक लिख करके सर्च करना है। जैसे ही आप यहाँ पे फेसबुक लिख करके सर्च करेंगे, जहाँ पे भी फेसबुक का एप्लीकेशन दे रखा होगा यहाँ पे वो आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ से फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाता है स्टोरेज यूजेस का। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आकर के स्टोरेज यूजेस के ऊपर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे दोस्तों आपको 2 ऑप्शन मिलता है। फर्स्ट ऑप्शन होता है क्लियर डेटा का और सेकंड ऑप्शन होता है क्लियर कैचे का। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको आकर के क्या करना है, यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखा होगा क्लियर कैचे का, आपको इसके ऊपर क्लिक करके क्लियर कैचे कर देना है। और सेकंड काम यहाँ पे ये आपको क्लियर डेटा तभी करना है जब आपको अपने फेसबुक अकाउंट का आईडी पासवर्ड पता हो, क्योंकि अगर आप यहाँ पे क्लियर डेटा करेंगे तो जो भी आपका फेसबुक पे आईडी लॉगिन होगा वो लॉग आउट हो जाएगा। ओके, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ ताकि आप इसे ध्यान से करें। अगर आपको आईडी पासवर्ड याद है तभी यहाँ पे आपको क्लियर डेटा वाले बटन पे क्लिक करके जो भी फेसबुक का ऐप डेटा है उसको आपको यहाँ से डिलीट करना है। अगर आपको फेसबुक का आईडी पासवर्ड पता नहीं होगा तो यहाँ पे आपको क्लियर डेटा नहीं करना है। पहला सेटिंग आपको यहाँ पे आकर के ये कर लेना है। ओके, इतना करने के बाद यहाँ से आपको बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद अब आपको दूसरा सेटिंग ये करना है कि जैसे ही आप फेसबुक के सेटिंग में जाकर के क्लियर कैचे और क्लियर डेटा कर लेंगे तो अब आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओके, प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करके और यहाँ पे आपको देखना है कि फेसबुक के अंदर कोई नया अपडेट आया हुआ है कि नहीं, क्योंकि कभी कभी अपडेट की वजह से भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन दे रखा होगा आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको फेसबुक लिख करके सर्च करना है। ओके, जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे फेसबुक लिख करके सर्च करेंगे तो जो भी फेसबुक का एप्लीकेशन होगा वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सामने फेसबुक का एप्लीकेशन आ चुका है। यहाँ पे आपको आकर के देख लेना है, यदि आपका फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट नहीं होगा तो यहाँ पे अपडेट लिखा हुआ आ जाएगा। आप यहाँ पे अपडेट वाले बटन पे क्लिक करके अपने फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर केवल ये 2 सेटिंग करेंगे आपके फेसबुक स्टोरी से आवाज़ आने लगेगा। एप्लीकेशन यहाँ पे फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट करने के बाद यहीं पे ये जो ओपन का बटन दे रखा होगा इसके ऊपर आपको क्लिक करके फेसबुक एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। ओके, जैसे ही दोस्तों आप इतना करने के बाद अपने फ़ोन के अंदर आप फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करेंगे और यहाँ पे आकर के आप अपना स्टोरी प्ले करेंगे या फिर किसी और का स्टोरी देखेंगे तो अब यहाँ पे आपको स्टोरी में उसका साउंड भी सुनाई देगा। मैं आपको यहाँ पे आवाज़ को बढ़ा करके सुना देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने स्टोरी को प्ले किया यहाँ पे उसे साउंड भी आ रहा है, आवाज़ आ रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों जब भी आपके फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर अगर ये प्रॉब्लम आता है कि कभी स्टोरी से आवाज़ नहीं आता है तो कुछ इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। आई होप कि यह वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको इसी तरीके से नॉलेजफुल वीडियो इस चैनल के ऊपर आप सभी को देखने को मिलते रहे।